Hello, good morning students. As you know, we have been doing lesson 1 of history, class 10, the rise of nationalism in Europe. And yesterday we did the topic, the age of revolutions from 1830 to 1848. And our today's topic will be the romantic imagination and national feelings. Means, as revolutionaries show their patriotism with the help of revolutions and they wanted to get freedom from the monarchs. Like the same way, romantic imagination was also used to increase the feeling of nationalism. The development of nationalism did not come about only through vast and territorial expansion. नेशनलिज्म जो था देशभक्ति सिर्फ युद्धों से और टेरिटरी को एक्सपेंड करने से ही शो नहीं की जाती थी. इट वाज आल्सो डेवलप्ड थ्रू कल्चर. कल्चर आल्सो प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन क्रिएटिंग द आइडिया ऑफ द नेशन. आर्ट पोएट्री स्टोरीज एंड कल्चर दे वर यूज्ड टू इंक्रीज द नेशनलिस्ट फीलिंग्स. अभी आई वुड लाइक टू टेल यू दैट जब भी आप ये लेसन देखोगे तो आप अपनी बुक साथ में लेके इसको पढ़ेंगे और एक्सप्लेनेशन को समझेंगे. नेक्स्ट इज लेट अस लुक एट रोमांटिसिज्म, अ कल्चरल मूवमेंट व्हिच सॉट टू डेवलप अ पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ नेशनल सेंटीमेंट्स. रोमांटिक आर्टिस्ट एंड पोएट्स जनरली क्रिटिसाइज द ग्लोरिफिकेशन ऑफ रीजन एंड साइंस. जो रोमांटिक आर्टिस्ट थे उन्होंने रीजन और साइंस को जो है रिफ्यूट किया, उसको क्रिटिसाइज किया. Instead, they laid stress on the feelings, emotions like intuition and mystical feelings. Intuition क्या होता है? एक तरह की ये imaginary feeling होती है. आपने कई बार देखा होगा, फिल्मों वगैरह में देखा होगा, कई बार ऐसा होता है जब पुत्र को कोई चोट लगती है, वो मुसीबत में होता है, तो उसकी माँ को एहसास हो जाता है. वो फील करती है कि उसका बच्चा मुसीबत में है. Such kind of feelings are called intuition. And mystical feelings, imaginary feelings, spiritual feelings. Their effort was to create a sense of shared collective heritage, a common cultural past as the basis of a nation. और इन सभी feelings को use करके उन्होंने nationalism को develop करने का प्रयास किया. Other romantics such as German philosopher Johann Gottfried Herder, इन्होंने क्या किया? He claimed that true German culture was to be discovered among the common people. और common people जो German language में इनको बोलते हैं, Das Volk. It was through folk songs, folk poetry and folk dances that the true spirit of nation was popularized. वहाँ के जो local songs थे, local poetry थी, local dances थे, उनकी help से लोगों को combine करने का, उनमें unity पैदा करने का प्रयास किया गया. So, collecting and recording these forms of folk culture was essential to the project of nation building. इन सभी folk literature को collect करके, record करके जो है उन्होंने nation building का प्रयास किया, देश को एकजुट करने का प्रयास किया. The emphasis on vernacular language. Vernacular language means local language that is spoken in a particular area. And the collection of local folklore was not just to recover an ancient spirit, but also to carry the modern nationalist message to large audiences who were mostly illiterate. Europe में उस वक्त जो audiences थी, जो citizens थे, they were normally illiterate. And that's why local language was used and culture, print culture and all the literature that was recorded was used to create national feelings among the illiterate people. This was especially so in the case of Poland. यहाँ पुराने एग्जाम्पल समझाने के लिए बड़ा अच्छा रहेगा. Which had been partitioned at the end of the 18th century by the great powers. यूरोप की ग्रेट पावर जो थी, that were Russia, Prussia and Austria. इन्होंने पोलैंड को जो है डिवाइड कर दिया. Even though Poland no longer existed as an independent territory, अब पोलैंड जो है independent territory नहीं था, वो आजाद देश नहीं था. National feelings were kept alive through music and language. Language और music की help से देशभक्ति की भावनाओं को जिंदा रखा गया वहाँ पर, ताकि लोग अपनी identity ना भूल जाएं कि भाई वो पोलैंड के लोग हैं, पोलैंड की जो separate identity है वो उनकी खत्म ना हो जाए.
तो कुछ जो नेशनलिस्ट लोग थे, देशभक्त लोग थे, उन्होंने वहाँ देशभक्ति की भावना को जिंदा रखा म्यूजिक और लैंग्वेज की हेल्प से। फॉर एग्जाम्पल कैरोल कोरपुंस्की, ये एक इम्पॉर्टेंट नाम है पोलैंड में देशभक्ति की भावनाओं को जिंदा रखने में। क्या क्या उन्होंने, फॉर एग्जाम्पल सेलिब्रेटेड द नेशनल स्ट्रगल थ्रू हिज ओपेराज एंड म्यूजिक। ओपेरा इज अ काइंड ऑफ यूरोपियन सिंगिंग एंड म्यूजिक, उनके सहारे उन्होंने नेशनल स्ट्रगल को जिंदा रखा। टर्निंग फोक डांसेस लाइक द पोलोनेज एंड मजुर्का, दीज आर द फोक डांसेस ऑफ पोलैंड। इन फोक डांसेस को उसने नेशनली सिंबल के रूप में यूज किया, इन डांसेस को खत्म नहीं होने दिया ताकि पोलैंड को लोग ये एहसास रहे कि ये उनकी सेपरेट आइडेंटिटी है, ये उनके अपने डांस हैं। एंड ऑल्सो लैंग्वेज टू प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन डेवलपिंग नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स, देशभक्ति की भावनाओं को जिंदा रखने के लिए भाषा का यूज भी किया गया। आफ्टर रशियन ऑक्यूपेशन, व्हेन रशिया ऑक्यूपाइड पोलैंड, द पोलिश लैंग्वेज वॉज फोर्स्ड आउट ऑफ स्कूल्स एंड द रशियन लैंग्वेज वॉज इम्पोज्ड एवरीवेयर। स्कूलों से जो है पोलैंड की लैंग्वेज को आउट कर दिया गया, निकाल दिया गया, एंड इंस्टेड रशियन लैंग्वेज वॉज फोर्स्ड इन द स्कूल्स। इन 1831 एन आर्म्ड रिबेलियन अगेंस्ट रशियन रूल took place, एक हथियारबंद आंदोलन जो है रशियन रूल के खिलाफ हुआ, which was ultimately crushed, जिसको कुचल दिया गया, दबा दिया गया रशियंस के द्वारा। Following this, many members of the clergy in Poland began to use language as a weapon of national resistance. Clergy means the people who are related to church, fathers and bishops. As you know, church was a big power in Europe at that time. Nationalists. Polish was used for church gatherings and all religious instructions. All the instructions of the church and in the gatherings of the church, Polish language was used, although it was forbidden to be used by Russian authorities, but still they used to keep the national feelings alive in Poland. As a result, a large number of priests and bishops were put in jail or sent to Siberia by the Russian authorities as punishment for their refusal to preach in Russian. Preach होता है उपदेश देना, instruction देना, religious instructions को देना जो उसको preach कहा जाता है, जिसके कारण बहुत से bishops को और priests को जो है जेल में डाल दिया गया and उनको Siberia भेज दिया गया as a punishment. The use of Polish came to be seen as a symbol of the national of the struggle against Russian dominance. रशियन डोमिनेंस के खिलाफ स्ट्रगल का सिंबल माना गया, प्रतीक माना गया पोलिश लैंग्वेज के यूज करने को। नेक्स्ट टॉपिक इज हंगर, हार्डशिप एंड पॉपुलर रिवॉल्ट्स। यूरोप एट दैट टाइम वाज फेसिंग एक्यूट शॉर्टेज ऑफ फूड एंड देयर वाज हार्डशिप फॉर द कॉमन पीपल एंड दैट्स व्हाई पीपल रिवॉल्टेड इन डिफरेंट कंट्रीज ऑफ यूरोप। और उस समय आपको पता होना चाहिए European countries were not that much rich and at that time India and China were the two richest countries of the world. The 1830s were years of great economic hardship in Europe. Economic hardship thi, unko aarthik tangi thi, they were not able to sustain their life. The first half of the 19th century saw an enormous increase in population of पॉपुलेशन ऑल ओवर यूरोप। यूरोप की पॉपुलेशन बढ़ गई। इन मोस्ट कंट्रीज देयर वर मोर सीकर्स ऑफ जॉब देन एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट वॉज लेस एंड द पीपल हु वांटेड जॉब्स वर मोर इन नंबर। पॉपुलेशन फ्रॉम रूरल एरियाज माइग्रेटेड टू द सिटीज टू लिव इन ओवरक्राउडेड स्लम्स। लोग जो है विलेज एरिया से माइग्रेट करके शहरों में आ गए, बट दे हैड टू लिव इन द स्लम्स, झुग्गी झोंपड़ियों में, गंदी बस्तियों में उनको रहना पड़ा, बिकॉज देर वॉज नो लिविंग स्पेस, एनफ लिविंग स्पेस इन द सिटीज। स्मॉल प्रोड्यूसर्स इन टाउन्स वर ऑफन फेस्ड विद स्टिफ कंपटीशन। और जो छोटे प्रोड्यूसर्स थे टाउन्स में, उनको स्टिफ कंपटीशन फेस करना पड़ा फ्रॉम इम्पोर्ट्स ऑफ चीप मशीन मेड गुड्स फ्रॉम इंग्लैंड। एंड यू मस्ट नो हियर दैट इंग्लैंड वॉज द फर्स्ट कंट्री इन यूरोप टू get industrialized. Industrial revolution first came in England. और England से जो सामान आता था यूरोप के different countries में, that was cheap as compared to the local manufactured goods.
दिस वॉज स्पेशली सो इन टेक्सटाइल प्रोडक्शन, कपड़े का प्रोडक्शन जो है इंग्लैंड से आ रहा था, विच वॉज कैरिड आउट मेनली इन होम्स और स्मॉल वर्कशॉप्स एंड वॉज ओनली पार्टली मैकेनाइज्ड, एंड इन अदर कंट्रीज ऑफ यूरोप इंडस्ट्रीज वर नॉट दैट मच डेवलप्ड और जो वहाँ प्रोडक्शन था वो मैकेनाइज नहीं था, मशीनों से नहीं हो रहा था. इन दोज रीजन्स ऑफ यूरोप वेयर द एरिस्टोक्रेसी स्टिल एंजॉयड पावर, एरिस्टोक्रेसी मीन्स हाई क्लास पीपल, फ्यूडल लॉर्ड्स जमींदार वगैरह, उनके पास अभी भी पावर थी. पीजेंट स्ट्रगल्ड अंडर द बर्डन ऑफ फ्यूडल ड्यूज, और जो जमींदारों को उनको ड्यू देना पड़ता था, टैक्स देना पड़ता था, एंड ऑब्लिगेशंस जो रेस्ट्रिक्शंस उनके ऊपर लगी हुई थी, इसके कारण जो है वो बहुत बर्डन फेस करते थे एंड स्ट्रगल कर रहे थे फार्मर्स. द राइज ऑफ फूड प्राइसेस और अ ईयर ऑफ बैड हार्वेस्ट लेड टू वाइड स्प्रेड पॉपरिज्म. पॉपरिज्म हियर मींस पॉवर्टी. अगर फूड शॉप प्राइसेस बढ़ जाते या एक साल की हार्वेस्ट जो है किसी नेचुरल कैलेमिटी के कारण वो खराब हो जाती तो दे हैड टू द पीपल हैड टू फेस वाइड स्प्रेड पॉपरिज्म, उनको गरीबी का सामना करना पड़ता था इन टाउन्स एंड कंट्री. द ईयर 1848 वॉज वन सच ईयर, और ऐसा ही साल था 1848 का साल जब जो है बैड हार्वेस्ट हुई और लोगों को जो है फूड शॉर्टेज फेस करनी पड़ी. द फूड शॉर्टेज एंड वाइड स्प्रेड अनएम्प्लॉयमेंट ब्रॉट द पॉपुलेशन ऑफ पेरिस आउट ऑन द रोड्स, एंड ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ फूड एंड शॉर्टेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट पीपल ऑफ पेरिस केम ऑन द रोड्स एंड बैरिकेड्स वर इरेक्टेड, जगह जगह रास्ते रोक दिए गए, एंड लुइस फिलिप वॉज फोर्स टू फ्ली. लुइस फिलिप एज यू नो वॉज इंस्टॉल्ड ड्यूरिंग द 1830 रेवोल्यूशन इन फ्रांस, और ही वॉज अ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क हु हैड टू वर्क अंडर द कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली. उसको जो है भागने पर मजबूर कर दिया गया. अ नेशनल असेंबली प्रोक्लेम्ड अ रिपब्लिक, नेशनल असेंबली ने प्रोक्लेम किया फ्रॉम हेंस फोर्थ फ्रांस विल बी ए रिपब्लिक. रिपब्लिक का मतलब होता है जहाँ का जो हेड होता है किसी भी देश का उसको इलेक्ट किया जाता है, वो हेरिडिटरी पोजीशन नहीं होती. जैसे किसी राजा का बेटा राजा बन गया, ये मोनार्की में होता है, बट रिपब्लिक में इलेक्शन के द्वारा हेड को इलेक्ट किया जाता है. एंड ग्रांटेड सफरेज टू ऑल अडल्ट मेल्स अबाउ 21, और 21 से ऊपर जितने एज ग्रुप के लोग हैं सबको राइट टू वोट प्रोवाइड किया गया एंड गारंटीड द राइट टू वर्क. एवरी पर्सन ऑफ द कंट्री वॉज एंटाइटल्ड टू राइट टू वर्क, उनको काम का अधिकार है, एंड इट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट टू प्रोवाइड देम एम्प्लॉयमेंट. नेशनल वर्कशॉप्स टू प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट वर सेटअप, लोगों को रोजगार देने के लिए नेशनल वर्कशॉप जो है वो एम्प्लॉयमेंट देने के लिए ओपन की गई. अर्ली इन 1845 वीवर्स इन सिलेसिया हैड लेड अ रिवॉल्ट अगेंस्ट कॉन्ट्रैक्टर्स हु सप्लाइड देम रॉ मटेरियल एंड गिव देम ऑर्डर्स. सिलेसिया एक जगह है, वहाँ क्या हुआ 1845 में जो वीवर्स थे जो बुनकर थे उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर्स के खिलाफ जो है वो विद्रोह कर दिया. हु सप्लाइड देम रॉ मटेरियल एंड गिव देम ऑर्डर्स फॉर फिनिश्ड टेक्सटाइल्स बट ड्रास्टिकली रिड्यूस देयर पेमेंट. जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे दे रिड्यूस द पेमेंट ऑफ द वर्कर्स. द जर्नलिस्ट विलहेम वोल्फ डिस्क्राइब द इवेंट्स इन सिलेसिया विलेज एज फॉलोज. सिलेसिया विलेज में जो वीवर्स का रिवॉल्ट हुआ था उसमें जो है क्या घटनाक्रम हुआ था, वट एग्जैक्टली हैपन देयर इज डिस्क्राइब बाय जर्नलिस्ट विलहेम वोल्फ. इन दीज विलेजेस With 18,000 inhabitants, there were near about 18,000 inhabitants that were living in villages. Cotton weaving is the most widespread occupation. जो है cotton के कपड़े बनाना उनका main occupation था. The misery of the workers is extreme. Misery होता है suffering, दुख. They had to face a large amount of misery due to these contractors. The desperate need for jobs had been taken advantage off by the contractors to reduce the prices of the goods they order. देखो यहाँ क्या है, workers के पास काम नहीं था और employment की shortage थी, तो ऐसे में workers जो contractors ने क्या किया, उनकी income जो थी उनके prices जो थे cloth के बहुत कम कर दिए. workers को जो है अपनी जो मेहनत था उनका income बहुत कम मिल रहा था. And on 4th June at 2 p.m., a large crowd of weavers emerged from their homes and marched in pairs
अप टू द मेंशन ऑफ देयर कॉन्ट्रैक्टर डिमांडिंग हायर वेजेस. मेंशन होता है घर, हवेली, बिल्डिंग जहां कॉन्ट्रैक्टर रहते थे. वीवर्स इकट्ठे हुए और पीएस में जो है दे स्टार्टेड मार्चिंग टुवर्ड्स द हाउसेस ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर्स. दे वर ट्रीटेड विद स्कॉर्न. स्कॉर्न होता है नफरत, गुस्सा. एंड थ्रेट्स अल्टरनेटली, उनको धमकी दी गई, उनको गुस्से के साथ ट्रीट किया गया. फॉलोइंग दिस अ ग्रुप ऑफ देम फोर्स देयर वे इनटू द हाउस. और जो वर्कर्स थे वो जबरदस्ती कॉन्ट्रैक्टर के घर में घुस गए. स्मैश्ड इट्स एलिगेंट विंडो प्लेन्स. उनके जो एक्सपेंसिव विंडो ग्लासेस थे वो तोड़ दिए. फर्नीचर वॉज ब्रोकन. पोर्सलिन, पोर्सलिन जो है आपने सुना होगा चीनी मिट्टी के बर्तन जो होते हैं. एक्सपेंसिव क्रॉकरी दैट वॉज ऑल्सो ब्रोकन बाय द वीवर्स. एंड द ग्रुप ब्रोक इनटू द स्टोर हाउस एंड प्लंडर्ड इट ऑफ सप्लाईज ऑफ क्लॉथ. स्टोर हाउस में घुस के प्लंडर होता है लूट लेना, उसको जबरदस्ती छीन लेना. सप्लाई जो है क्लॉथ की उन्होंने उठा ली. विद द टो इनटू श्रेड्स, उसको फाड़ के उन्होंने टुकड़े टुकड़े कर दिया. द कॉन्ट्रैक्टर्स फ्लेड विद हिज फैमिली. अपने परिवार के साथ कॉन्ट्रैक्टर जो है वो वहां से भाग गया टू ए नेबरिंग विलेज, एक पड़ोस के गाँव में. विच हाउएवर रिफ्यूज टू शेल्टर सच अ पर्सन. लेकिन ऐसे पर्सन को विलेजेस ने जो है शेल्टर देने से मना कर दिया. He returned 24 hours later having acquisitioned the army. Acquisition होता है taking of goods for military or public use. Army के साथ जो है वो return किया. In the exchange that followed 11 weavers were shot. और military ने जो है 11 weavers को जो है वहाँ shot कर दिया था. That was an incident in Silesia. Weavers revolt. That is all for the day and tomorrow we will discuss the topic, the revolution of the liberals, before we start unification of Germany and Italy. Thank you and have a nice day.